Right. Somebody was asking me, what is goal number? थोड़ा सिलेबस में नहीं है. 10 ml गोल्ड सॉल. What do you mean by gold sol? Sol is not the short form of solution. SOL sol means colloid. 10 ml gold sol ko 1 ml 10% NaCl से मैं मारने के लिए कोशिश कर रहा था. मारना मतलब प्रेसिपिटेट करना, कोएगुलेट करना. आई एम ट्राइंग टू कोएगुलेट. तो होता क्या है, वी हैव टू एड प्रोटेक्टिव एजेंट. प्रोटेक्टिव एजेंट एक्स मिलीग्राम प्रोटेक्टिव एजेंट वॉज रिक्वायर्ड. दैट एक्स इज गोल्ड नंबर ऑफ द प्रोटेक्टिव एजेंट. हु कैन बी यूज एज प्रोटेक्टिव एजेंट? जिलेटिन, एग ऑल्बुमिन, स्टार्च वगैरह. दे गिव स्टेबिलिटी टू द कोलॉइड. सो 10 ml gold sol, 1 ml 10% NaCl, x milligram, that x is the protective agent. Greater the gold number, poorer the protection. सर आपको बचाने के लिए हमारा कंपनी से 20 लोग मांगता है. वो बोला हमारा कंपनी का 60 लोग मांगता है, मतलब तुम्हारा बेवकूफ एजेंट है. ऐसा greater the gold number, poorer the protection. Next. एक धर्मो केमिस्ट्री का सिंपल आइडिया दूंगा, 5 मिनट. इट इज ऑलवेज प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट्स. कल क्वेश्चन सॉल्विंग एंड डाउट क्लेरिफिकेशन. It's always products minus reactants, except heats of combustion and bond dissociation energies are used. ये दोनों लिया तो reactants minus products का उल्टा करना है. Now. Heats of formation of carbon dioxide, bond dissociation energy and hydrocarbon are x, y and z respectively. Bas, heats of combustion of carbon dioxide, water and formation. Heats of formation are given. Find the heat of combustion of methane. Bas. X includes X, Y, Z. They include the negative sign, the decimal, units, everything, whatever they give. -304.2 kilojoules per mole. Sub. Z क्यों लेने पहले? X प्लस 2y माइनस Z. मीथेन को कंबशन किया तो क्या बनता है? मीथेन CO2 प्लस 2H2 बनेगा ना. सो प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट्स है ना. X प्लस 2y माइनस Z. पूरे फॉर्मेशन यूज कर रहे हैं ना, कंबशन यूज नहीं कर रहे हैं, कंबशन पता कर रहे हैं. देयरफॉर दिस इज X प्लस 2y minus z. Heat of combustion of benzene. Benzene को दहन किया तो क्या बनेगा? 6 carbon dioxide. 6x plus 3H2O. 3y minus z. समझ में आया? नहीं?
It's always products minus reactants. Except heat of combustion, formation. Here we are finding combustion from formation. Formation use kar rahe. Next. Heats of combustion of matlab heat of any reaction is equal to teen tarike. Sigma heat of formation of products minus sigma heat of formation of reactants. Formation products minus reactants is equal to sigma heat of combustion of reactants minus sigma heat of combustion of products. This time it is reactants minus products because we are using combustion. Sigma bond dissociation energy of reactants minus sigma bond dissociation energy of products. Simply saying breaking minus making. What is that? Energy spent in breaking the bonds minus energy released when bonds are formed. The difference. Heats of combustion of kiska dena padta hai? Carbon graphite, hydrogen gas and hydrocarbon or X, Y and Z respectively. Find the heat of formation of methane. Whole. Methane kaise form hoga? One carbon, two hydrogens. One carbon, two hydrogens. So, X, 2Y. X plus 2Y minus Z. This time we are starting with the reactants and going to products. Heat of formation of C4H8. How is C4H8 formed? So, chemically 4 carbon, 8 hydrogen mix kiya to, you don't get C4H8 nahi aayega. Lekin thermodynamically we can accept. Means, what happens is, 4 carbon, 4 hydrogen, mila ke baith gaya to, kuch 1000 saal ke baad C4H8 ban sakta hai. Kinetically not feasible, but thermodynamically feasible. Kinetically. So here we are, thermodynamics may we are not concerned with kinetics. And kinetics may we are not concerned with thermodynamics. Mutually exclusive. Now, 4 carbon, 4 hydrogen, 4x, 4x plus 4y minus z. Heat of formation of C5H12, 5 carbons, 5x, 6 hydrogens, 6y minus z. Aisa, 10 question, question bhi tumhara, answer bhi tumhara ki type mein kar sakte. Samajh mein hai na? Aaya ki nahi? Bond dissociation, likho. Bond dissociation energies of hydrogen H2Cl2. Are H2Cl2 next. H2, Cl2. So right, yeah? H2Cl2 and HCl. HCl. Or kitna? Asha dosha. X, Y, and Z respectively.
x, y and z respectively. Find the heat of formation of HCl. हीट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ HCl 2015 का थर्मोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन बहुत एक्सेलेंट है. हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन वगैरह एक्सेलेंट क्वेश्चन. एक्स प्लस वाई माइनस टू जेड By two. Why? Heat of formation is only for 1 mole. Yaad rakhna, koi bhi cheez 1 mole ke liye hi. Everything is defined for mole only in thermochemistry. You should know something about mole. Dekho, this is the only unit the world of chemistry contributes to the world of units. बाकी कोई भी यूनिट हमारा नहीं है. केमिस्ट्री का सिर्फ मोल बस. बाकी सब सीमेंस वगैरह कंडक्टेंस का कंडक्टिविटी का जूल्स एक भी केमिस्ट्री का नहीं. ऑल ऑफ देम बिलोंग टू फिजिक्स. फैराडे कूलम एम्पियर नथिंग इज आर्स. Now, that's all. Ionic equilibrium. What exactly you want in ionic equilibrium? Of course. What is that you want? Which area pH to aata hai na? Buffer. Okay. pH of weak acid aayega na tumko? Come on. What is a buffer? Which does not change its pH. Which resists change in pH. When? Small amounts of acid or base is added. देखो बफर इज अ टर्म फ्रॉम इकोनॉमिक्स. व्हाट डू यू मीन बाय बफर स्टॉक्स? सपोज वी नीड 100 बैग्स ऑफ राइस 100 टन्स. देश में फसली ज्यादा हो गई 140 टन बन गया. क्या करेंगे? पूरा एक्सपोर्ट नहीं करेंगे. 100 हम खाएंगे 10 रिजर्व में रखेंगे. सो दैट अगले साल अगर फमीन हुआ तो ड्रॉट आया तो दैट इज कॉल्ड बफर स्टॉक. पूरा 140 रखने के लिए पूरे देश में पूरा का पूरा गोडाउन बनाना पड़ता है. 40 टन पूरा 140% हो गया तो इसको स्टोर करने के लिए जगह नहीं है. ठीक है ना? तो थोड़ा मिर्च खाए तो कुछ नहीं होगा. ज्यादा खाए तो सो व्हेन यू है ना मिर्च खाया स्टमक में क्या रहते हैं? बफर्स रहते हैं. दे विल सी दैट पीएच डज नॉट चेंज पीएच. देखो अचार तैयार करते हैं ना हम अचार. मेरा मार्कर कहा है नहीं ये तो छोटा. अचार तैयार करेंगे. लॉन्ग स्टैंडिंग में क्या होता है? एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड सल्फर डाइऑक्साइड वगैरह एब्जॉर्ब करेंगे. एब्जॉर्ब किया तो क्या होता है? इसका पीएच दे एसिडिक ना पीएच घट जाएगा. पीएच अगर चेंज हुआ तो फंगस आ जाएगा. तो पीएच नहीं बदलने तो क्या करते? बफर इज एडेड विनेगर. दुकान में जो बाहर जो बेचते हैं ना उसमें विनेगर रहता है इसीलिए पसंद नहीं मेरा. घर में तो नमक ही विनेगर है. नमक ही प्रिजर्वेटिव. नाउ सो थोड़ा सा
Buffers are of two types. Acidic buffer, what does it contain? Weak acid and salt of weak acid and strong base. That weak acid and strong base. 2010 mein diya hua, which of the following is a buffer karke. Wo list hai. Strong acid list mein se teen question hai us saal. Three questions. Come on. Basic buffer. Weak base plus salt of weak acid. Weak base plus strong acid. HCl plus NaCl. ये कौन सा बफर है? एसिडिक बफर या बेसिक बफर? इज इट एसिडिक बफर और बेसिक बफर? बफर ही नहीं है, HCl स्ट्रांग एसिड है ना. सो CH3COOH प्लस CH3COONA वीक एसिड स्ट्रांग बेस. NH4OH प्लस NH4Cl वीक बेस स्ट्रांग एसिड. नाउ आयनिक इक्विलिब्रियम में राइट द राइट एक्सप्रेशन, राइट द राइट एक्सप्रेशन. बस एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन द एक्सप्रेशन. राइट द राइट एक्सप्रेशन. देखो KRSN बोले तो के ए ऑफ आर एस एन और के आर एस एन में फर्क क्या है? क्या उल्टा बताया तुमने? नहीं, के ए ऑफ आर एस एन मतलब आर एस एन को पकड़ो पानी में डाल दो लोग तैयार हो गए. के आर एस एन मीन्स आर एस एन एलोन. हेलो, के एच टू मीन्स के डब्ल्यू आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर ओनली एच टू. के एन एच थ्री सल्फाइनाइजेशन. सो के ए ऑफ एसिडिक एसिड मतलब क्या है? एसिडिक एसिड ले लो पानी में डालो बूस, क्या होगा? प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट. व्हाट आर द प्रोडक्ट? पहले रिएक्टेंट लिखो. रिएक्टेंट नीचे ना कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिटिक एसिड, ऊपर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिटेट आयन, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस. प्रोडक्ट्स अपॉन रिएक्टेंट्स, मैंने बताया इट्स ऑलवेज प्रोडक्ट्स फर्स्ट. देखो डेल एच इज इक्वल टू हीट कंटेंट ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस हीट कंटेंट ऑफ रिएक्टेंट्स. डेल एस इज इक्वल टू एंट्रोपी ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस एंट्रोपी ऑफ रिएक्टेंट्स. डेल जी इज इक्वल टू फ्री एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस फ्री एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट्स. कुछ भी प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट्स. डेल एन इज इक्वल टू, व्हाट इज डेल एन? नंबर ऑफ मोल्स ऑफ प्रोडक्ट्स इन गैसीय स्टेट माइनस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ रिएक्टेंट्स इन गैसीय स्टेट. इक्विलिब्रियम कंडीशन के इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. किधर भी देखो प्रोडक्ट्स फर्स्ट. वो दो केसेस अलग है, हीट्स ऑफ कंबशन वाला और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी वाला. नाउ आयनिक इक्विलिब्रियम. नाउ के डब्ल्यू मीन्स पानी ओनली. व्हाट आर द प्रोडक्ट्स? एच प्लस इंटू ओ एच माइनस. टेक्स्ट बुक में एच थ्री ओ प्लस करके लिखते हैं, इतना कौन लिखेगा? नेक्स्ट, हाउ कैन ए बफर रेसिस्ट द चेंज इन पीएच? रेसिस्ट स्टॉप देखेंगे.
CH3COOH प्लस CH3COONA एक बर्तन में ले लो, CH3COOH आयनाइजेशन लिखो, CH3COO माइनस H प्लस CH3COONA। इधर भी इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करता है, 99.99% रिएक्शन खत्म हो, बात अलग है। CH3COO माइनस Na प्लस। अभी मैं एसिड ऐड कर रहा हूं, H प्लस ऐड कर रहा हूं, H प्लस क्या होगा? एसिड में बैकवर्ड रिएक्शन होगा, बिकॉज H प्लस ज्यादा है ना, इसको ज्यादा किया तो पीछे आ जाएगा। हाँ, H प्लस के पास पैसे है, खर्च किया, लेकिन इसके साथ ये कैसे कम्पीट करेगा? बीकार इनके पास नहीं है ना, CH3CO माइनस घट गया, H प्लस के साथ साथ एक्सेस H प्लस घट गया, यह एग्जिस्टिंग स्टेट घट गया, तो यह इसमें ए ए होता है, फॉरवर्ड रिएक्शन होता है, मोर स्टेट आंसर फॉर्म एंड दे बैलेंस। एक्सेस H प्लस इज यहां है, एक्सेस H प्लस यहां है अभी। नेक्स्ट, अगर बेस ऐड किया तो बेस OH माइनस क्या होगा? OH माइनस इसके साथ रिएक्ट करेगा, H2O बनेगा, सो इधर फॉरवर्ड होगा, फॉरवर्ड हुआ तो मोर एंड मोर एसिटेट आयंस आर आल्सो प्रोड्यूस्ड अलोंग विद H प्लस। जो H प्लस खर्च हो गया उतना तो पैदा हो गया, और यहां मेंटेन करने के लिए उधर फॉरवर्ड इधर बैक उल्टा। सो एसिड ऐड किया तो एसिड में बैकवर्ड, सॉल्ट में फॉरवर्ड, बेस ऐड किया तो एसिड में फॉरवर्ड, सॉल्ट में बैकवर्ड, खेल खत्म। दैट इज द मैकेनिज्म ऑफ बफर। बफर नाउ पीएच ऑफ ए बफर CH3COO ओपन लिखिएगा क्या, इंक खत्म हो गया क्यों? नाउ CH3COOH प्लस CH3COONA दे बोथ आर इन इक्विलिब्रियम। लिखो CH3COOH आयनाइज्ड टू गिव CH3COO माइनस प्लस H प्लस CH3COONA। CH3COO माइनस Na प्लस हेंडरसन हैसलबैच इक्वेशंस। नाउ इसका Ka निकालो, Ka प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स, दैट द राइट एक्सप्रेशन CH3COO माइनस H प्लस CH3COO। एसीटेट कहां से आएगा? एसीटेट कहां से आएगा? सो मेरा ICICI बैंक में 1 करोड़ है, आंध्रा बैंक में 2 रुपये है, पूरा कितना है? तो 2 रुपये भी गिनेंगे क्या? बेकारी की जैसा, 1 करोड़ प्लस 2 इज इक्वल टू 1 करोड़ है ना। देयरफॉर यहां से फ्लड ऑफ एसीटेट आयन्स आ रहे, फ्लड एसीटेट आयन का भर आ रहे यहां नाम के वास्ते, सो दीज कैन बी नेग्लेक्टेड। सो एसीटेट आयन कॉन्सेंट्रेशन नथिंग बट सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन एंड H प्लस कॉन्सेंट्रेशन बाय एसिड कॉन्सेंट्रेशन। ये एसिड है, एसिड है, सॉल्ट है, बस। नाउ नेगेटिव लॉगरिथम ले रहे भाई सबका, माइनस लॉग के बोल इज इक्वल टू माइनस लॉग सॉल्ट माइनस लॉग एच प्लस है कि नहीं भाई? मुझे मालूम नहीं, बताओ।
लाग ऐसे ढेके लाग रहा मैं कुछ गलत क्या कहे एच प्लस अलग कर दो एच प्लस आयन कॉन्सेंट्रेशन इज इक्वल टू के ए इंटू एसिड अपॉन सॉल्ट शू एसिड अपॉन सॉल्ट नाउ पीएच इज इक्वल टू नेगेटिव लॉगरिथम ऑफ हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन इज इक्वल टू इसका नेगेटिव लॉगरिथम ले रहा हूं माइनस लॉग के एसिड सॉल्ट माइनस माइनस लॉग के प्लस लॉग सॉल्ट बाय एसिड तो पीएच इज इक्वल टू पीएच ऑफ एन एसिडिक बफर इज इक्वल टू बाबा एक मार्कर लो और लास्ट टू वाला बकरा होगा ये अच्छा नहीं लिखा तो वहां कुछ नहीं दिखेगा ना स्क्रीन के वो दिखता है क्या डल नाउ पीएच ऑफ एन एसिडिक बफर इज इक्वल टू दिस इज पी के ए वॉट इज पी समथिंग पी आल्फा इज इक्वल टू माइनस लॉग आल्फा पी के ए प्लस लॉग कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्ट दैट इज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एनायन अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिड खत्म वो अरिहंत का वो 36 इयर्स में ही एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट दिया है रंजीत शाही ने वो आथर है रंजीत शाही इज अ वेरी गुड आथर एंड वेरी गुड टीचर लेकिन वो किताब उन्होंने नहीं लिखा सिर्फ उसका नाम लिया गया सो डोंट बिलीव द सॉल्यूशंस कोई छोटा मोटा जूनियर फैकल्टी ने उसको तैयार किया होगा बहुत गलती है सॉल्यूशन नाउ सो इसको टोटल अपोजिट करो टोटल अपोजिट पी सब चेंज करो पी वो एच आई वॉन्ट अवॉइड दैट 14 माइनस इसका भी पीएच बता के बेसिक बफर का भी पीएच बता के 14 माइनस लिखना मुझे पसंद नहीं पी ओ एच इज इक्वल टू पी ओ एच ऑफ एन ऑफ ए बेसिक बफर चेंज एवरीथिंग इज इक्वल टू पी के बी एसिड की जगह बेस एच की जगह ओ एच ए की जगह बी एसिड की जगह बेस लॉग सॉल्ट अपॉन बेस पीएच कितना होगा 14 माइनस से सब रद्दी आकसन ची कटुले आवरिंचनो नाउ वो अरिहंत में वो अच्छा क्या दिया मैं बताऊं नाउ देखो मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ एसिड एंड बेस आर इक्वल है तो एक्स मिली इक्वेलेंट बेस क्या करना है क्या छोटा मान के क्यों वही क्या है एक्स मिली इक्वेलेंट सॉल्ट बनेगा एंड दैट एक्स मिली इक्वेलेंट सॉल्ट विल नाउ अंडर हाइड्रोलिसिस
अभी वो हेडलेस होना चालू करेगा, इसीलिए तू बता रहे बहुत कम छोटा मान के चलेंगे। साल्ट तैयार होगा लेकिन पानी में साल्ट टिकेगा थोड़ी, हेडलेस हो, हेडलेस हो। सर सपोज यह एक्स मिली इक्वरेंट एसिड, वाई मिली इक्वरेंट बेस एंड एक्स इज ग्रेटर देन वाई है तो क्या होगा? एसिड बेस मिलके साल्ट बन गया, एक्सेस एसिड रह गया ना, वीक एसिड, एक्सेस वीक एसिड रह गया तो एसिडिक बफर बनाइए, दिस इज एसिडिक। नाउ लेट अस डायरेक्टली डू द प्रीवियस आईडी क्वेश्चन। 0.8 मिलीमोल, खोलो खोलो 2005 का क्वेश्चन, 2005 क्वेश्चन पार्ट है ना मेरा। जीरो पॉइंट, इज इट 0.08? सब्जेक्ट इन है भाई, ऑब्जेक्टिव जीरो पॉइंट जीरो एट मोल्स, 0.08 मोल्स हाँ ऑफ मिथाइल एमीन, हाँ एडेड टू, हाँ कितना सी एस थ्री सी एन एच टू? 0.1 मोल इज एडेड टू 0.08 मोल HCl। सबसे पहले क्या करना है भाई फिजिकल केमिस्ट्री में? अवॉइड डेसिमल्स। 0.1 को 100 मिलीमोल करो, 100 मिलीमोल ये वाला इंटू 1000 किया तो 80 मिलीमोल हो गया ना। अब क्या हो, कोई 80 है ये 100 है, क्या बनेगा साल्ट? कौन सा साल्ट बनेगा? सी एच थ्री एन एच टू एन एच थ्री प्लस सी एल माइनस, क्या बोलते इसको? मिथाइल अमोनियम क्लोराइड, मिथाइल अमोनियम क्लोराइड। कितना बनेगा? 80 मिलीमोल एंड द एंटायर थिंग इज मेड अप टू 1 लीटर, सब 1 लीटर कर दिया, मतलब सबका वॉल्यूम 1 लीटर है। नाउ 80 मिलीमोल सॉल्ट ऑफ वीक बेस एंड स्ट्रॉन्ग एसिड एंड और क्या रहेगा एक्सेस? 20 मिलीमोल वीक बेस सी एच थ्री एन एच टू। नाउ pH is equal to pKb plus log salt by base 80/20, खेल खत्म। समझ में आया सबको? समझ में आया कि नहीं? 80/20 kb is given। एक 1984 का क्वेश्चन है देखो, आई थिंक फर्स्ट थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन। पढ़ो नाइन्थ। हैव यू ऑल अंडरस्टूड? यहां बेस ज्यादा है, स्ट्रांग एसिड कम है, वीक बेस ज्यादा है, साल्ट बनेगा, बनने के बाद भी एक्सेस रहेगा, बेसिक बफर। ओपी वो है छे उधर, हाँ बोलो। हाँ डिसोसिएशन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वीक एसिड के ए इज इक्वल टू 10^-4। फाइंड इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट, इक्विलिब्रियम वीक एसिड, इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट फॉर द रिएक्शन ऑफ वीक एसिड एंड स्ट्रांग बेस। ये जो वीक एसिड है ना, ये वीक एसिड और स्ट्रांग बेस का दोनों का इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट मांगता है विदाउट यूजिंग पेपर एंड पेन।
देखो वीक एसिड ले लो एसिटिक एसिड, इसका पीके कितना, इसका के कितना है 10^-4 गिवेन, इसको स्ट्रांग बेस के साथ ऐड किया, स्ट्रांग बेस कोई तो है नहीं वो, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट चाहिए CH3CO CCO CCO NA+H2, ये चाहिए क्यों? ये देखो वो क्या है, द बैकवर्ड रिएक्शन इज हाइड्रोलिसिस, बैकवर्ड रिएक्शन इज हाइड्रोलिसिस, फॉरवर्ड रिएक्शन पूछ रहे न्यूट्रलाइजेशन, के न्यूट्रलाइजेशन पूछ रहे, के एन इज इक्वल टू 1/KH, के एच मीन्स के एच इज इक्वल टू KW/KA, पर वीक एसिड के एच इज इक्वल टू KW/KA, मालूम है ना, वीक एसिड का के एच इज बस, सो 1/10^-4 10^-14/10^-4 10^-10 सो हाइड्रोलिसिस कांस्टेंट दिया, न्यूट्रलाइजेशन कांस्टेंट पूछा गया, इसको रद्दी नहीं करने का कॉन्सेप्ट चोली करने का, नाउ के ऑफ ए वीक एसिड इंटू के बी ऑफ इट्स कॉन्जुगेट इज इक्वल टू कितना, इज इक्वल टू 10^-14 KOO, कैसे, व्हाट डू यू मीन बाय KA ऑफ एसिटेट, बोलो मेरा तरीके से बोलो, एसिटेट आयन ले लो पानी में डालो, तमाशा देखो, पानी में डालने के बाद जो होता है उसी को ही आयनिक इक्विलिब्रियम बोलते, CH3CO- को पानी में डालो क्या होता है, क्या होगा, एसिड बनेगा CH3COOH, CH3COOH प्लस OH माइनस, मैंने बताया ना, CN माइनस, ये क्या है, ये क्या है, कैप है अगर मैं बोलूं क्या, H प्लस, ये क्या है, OH माइनस, CN माइनस, CN माइनस प्लस H2O, ओके CN माइनस प्लस H2O क्या होगा, CN माइनस वीक एसिड ना, HCN प्लस, ये कोई भरतनाट्यम नहीं, हाइड्रोलिसिस, वंस अगेन CN माइनस प्लस H2O HCN प्लस, क्यों हंसते रे बेकार लोग, ठीक है ना, हाँ बस केच इज, हेलो व्हाट डू यू मीन बाय केच, व्हाट डू यू मीन बाय एनी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, फॉर दैट मैटर व्हाट डू यू मीन बाय एनी कांस्टेंट, मास बढ़ गया तो, सर मास बढ़ गया तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, मुझे मत पूछो कैपिटल जी से पूछो, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट से पूछो, वो बता देगा, सर पानी में मैंने अगर कुछ यूरिया मिला है तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, आस्क केबी केएफ को पूछो, मुझे नहीं, व्हाट इज केएफ, विच टेल्स अबाउट व्हाट हैपेंस टू फ्रीजिंग पॉइंट विथ विथ द एडिशन ऑफ अनदर सब्सटेंस सोल्यूट, सर एसिटेट आयन को पानी में डाला तो क्या होता है सर, उसका हाइड्रोलिसिस कांस्टेंट से पूछो, के सर एसिटेट को पानी में डाला इक्विलिब्रियम फॉर्म हो गया, अभी आके थोड़ा और एसिटेट डाला तो क्या होता है, केएच से पूछो, मुझे नहीं, बोलो केएच इज इक्वल टू, बोल
CH3COOH into OH minus upon CH3CO. This is equal to K. ऊपर नीचे H प्लस से मल्टीप्लाई करो. ये तो ये क्या है? H प्लस इंटू OH माइनस K डबल O. K डबल ओ एच प्लस इंटू OH माइनस. एंड ये क्या है? CH3COOH बाय एसिटेट इंटू H प्लस. रिवर्स ऑफ के ऑफ एसिटिक एसिड क्या है? के ए ऑफ एसिटिक एसिड लिखो. CH3COOH नीचे ऊपर. देयरफॉर के एच इज इक्वल टू के डब्ल्यू अपॉन के ए. के एच ऑफ वीक एसिड हाइड्रोलिसिस कॉन्स्टेंट ऑफ वीक एसिड इज इक्वल टू के डब्ल्यू अपॉन के ए. So what is the theme of this chapter? Ionic equilibrium. Write the right expression, correct expression. Expression. Ka, Kb likhna. ऑब्जेक्टिव बोल. डेटा दे दो. 2.5 ml. 2 by 5 molar. वीक मोनो एसिडिक बेस अमोनियम हाइड्रोक्साइड. हाँ बोलो. टू बाई फिफ्टीन मोलार HCl. बस देखो. हाँ, व्हाट इज द पीएच एट इक्विवेलेंस पॉइंट करके पूछा है ना. इक्विवेलेंस पॉइंट. व्हाट इज इक्विवेलेंस पॉइंट? क्या इक्वल होना है? मिली मोल्स इक्वल होना है दोनों का. इक्विवेलेंस पॉइंट इज इक्वल टू V1N1 इज इक्वल टू V2N2. वहां क्या होता है? वी एज्यूम दैट 100% न्यूट्रलाइजेशन टेक्स प्लेस. अ सॉल्ट इज फॉर्म्ड एंड देन दैट अंडरगोस हाइड्रोलिसिस. सॉल्ट फॉर्म हो गया लेकिन हाइड्रोलिसिस होने लग गया. नाउ सो 2.5 × 2. यस, इक्विवेलेंस मीन्स वेयर न्यूट्रलाइजेशन टेक्स प्लेस 100%. V1N1 इज इक्वल टू V2N2. ए वीक मोनो एसिडिक बेस करके बोला ना. सो मोनो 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 एन फैक्टर. 2.5 × 2 by 5 इज इक्वल टू 2 by 15 × ये कितना होना है? बोलो ना बाबा. 7.5. ठीक है ना. नाउ सो 2.5 × 2 by 5 molar मीन्स 1 millimole. दिस इज 1 millimole. सो ये 2.5 ml है, ये 7.5 ml ऐड किया मैंने. टोटल कितना? नाउ व्हाट इज इट यू हैव? इक्विवेलेंस पॉइंट होने के लिए ये 7.5 moles डालना पड़ा, क्योंकि 1 millimole होना है ना. 2 by 15 × 7.5 = 1 millimole. So what is it you have now? 2 millimole salt है. ची 1 millimole salt in 10 ml. 1 millimole salt in 10 ml है. Now find
KH, KH is equal to KW upon KB, and KB is equal to C alpha square by 1 minus alpha. In this question, after a long time, 1 minus alpha wala question diya ho. 98 ke baad kabhi bhi nahi diya. Ulta, IIT bolte the, ignore alpha. Alpha is far less than 1. Lekin, hamara bahadur ka question mein kya rehta hai? Alpha. Consider karna, quadratic nikalna, usko solve karna, usko bahut maza aata hai. Quadratic question. C alpha square by 1 minus alpha. बहादुर है तो ना उसमें से इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक अलग करके बाकी कोई दुश्मन को खास दुश्मन को गिफ्ट दे दो केड़ा वाली भाई केबी समझ में आए ना यह सब्जेक्टिव का लास्ट The dissociation constant of a substituted benzoic acid. I just call it acetic acid, okay? Dissociation constant. Kya hai bhai K? Kitna? 10 power minus 1, okay. Dissociation constant of a. He has given substituted benzoic acid. Itna kaun likhta hai main isko? Weak acid hai na? Acetic acid samjha. Haan, K. Kya chahiye? pH of 0.01 molar solution of it. Of its sodium salt, of course. Of its sodium. CH3CONA. Okay. So, follow. pH is equal to hydrogen ion concentration. देखो, Ka is equal to C alpha square. Proton concentration is equal to C alpha. When we were solving this question, one of my friends was saying, sir, 1 minus alpha, 1 minus alpha, 1 minus alpha. मैंने बोला integer है sir, देखो. Integer में 1 minus alpha cancel करके कहा जाए, भर में जाए. So, Ka is equal to C alpha square and proton concentration is equal to C alpha. Khel khatam. C kitna? 0.01. Ka kitna? 10 power minus 4. Alpha square. Kya hua bhai? Alpha is equal to? Mujhe nahi maal. 10 raised to? This is 10 raised to minus 2 hai na? Huh? This is 10 power 9. Right, 10. Alpha 0.1. 0.1 is a high value. 1 minus alpha hona hai, lekin integer. Now, proton concentration C alpha, 10 power minus 2 into 10 power minus 1, 10 power minus 3, pH is equal to 3. देखो 50 ml 0.1 m HCl 50 ml 0.1 m NaOH इस सॉल्यूशन का pH कितना होगा pH न्यूट्रल है ना 7 50 ml 0.1 m 50 ml 0.1 m दैट इज न्यूट्रल परफेक्टली न्यूट्रल 7 50 ml 0.1 m HCl 50 ml ही ले लो 0.1 m HCl plus 49 ml 0.1 m NaOH just one drop कम कर दिया 1 ml कितना फर्क आएगा नेग्लिजिबल आएगा अभी क्या है मेरे पास 1 1 ml HCl in
nearly 100 ml. 1 ml HCl is nearly 100 ml. 1 by 100. मतलब कितना 10 पावर माइनस 2 10 पावर माइनस 2 पीएच कितना 2 एकदम कहां से कहां गिर गए देखो 7 से लेके 2 तक गिर गया देयरफॉर पीएच रेंज में वी हैव टू बी वेरी केयरफुल इंडिकेटर्स जस्ट विद अ डिफरेंस ऑफ 1 ml The pH fell from 7 to 2. 7 to 2. What next? Equivalence. Equivalence point. V1N1 is equal to V2N2. V1 N1 is equal to V2 N2. Mill equivalence equal करना है बस. Equivalence. So, strong acid, strong base salt. Salt of strong acid, strong base. कौन सा indicator use करना है? Any indicator is suitable. Any weak acid, strong base. Only phenolphthalein. Weak base, strong acid. Methyl orange. Weak acid, weak base. No indicator can be used. क्यों देखो? Strong acid means pH 0 to 3. Strong acid, strong base means pH of 3 to pH of 10, 3 to 10 range. 3 to 10 range mein everybody shows color change in that pH range only. Matlab, less than 3 jab rahega phenolphthalein acidic medium mein kaun sa color rehta hai? Colorless rehta hoga na? Malum nahi, mujhe to malum. Colorless. And न्यूट्रल न्यूट्रल 10 के नीचे पिंक कलर लाइक दैट एंड व्हाट अबाउट वीक एसिड स्ट्रांग बेस 6 to 6 to स्ट्रांग बेस 10 इसका पीएच रेंज 3 टू 10 इसका पीएच रेंज 6 टू 10 वीक बेस मींस वीक एसिड स्ट्रांग वीक बेस स्ट्रांग एसिड Weak base, strong acid. कहा होगा strong acid? 3. 3 to Y. Y. Strong acid. नहीं बाबा. 3 to weak base बोले, strong base बोले तो? Strong base 10 है ना? 10, 10. 10, 10. 3 to 10. ये क्या है? 6. स्ट्रांग एसिड वीक बेस बोले तो कितना लेना है हाँ वीक बेस में 14 तक लेना है रेंज पीएच रेंज यहाँ 6 to 8 स्ट्रांग एसिड वीक बेस मीन्स कितना 3 to 10 नाउ पीएच ऑफ 10 पावर माइनस 8 एम एचसीएल करो नाइन सिक्स
Something happened. Mosquito bite and nail bite. What next? Colligative. मुझे नहीं आता. इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का मेन पॉइंट देखो. वन फैराडे इज इक्वल टू 96,500 कूलम्स इज इक्वल टू वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विल गिव वन इक्विवेलेंट ऑफ एनी सब्सटेंस. वन इक्विवेलेंट दैट्स ऑल. वन फैराडे इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हुआ तो वन मोल इलेक्ट्रॉन्स है ना. वन मोल इलेक्ट्रॉन्स किसको प्रेसिपिटेट करेगा? डोंट टेल मी वन मोल गिव्स वन मोल. कभी कभी वन मोल लेगा हाफ मोल, वन बाई थ्री मोल. आओ नेक्स्ट. इक्विवेलेंट विद हाइड्रोजन कितना? वन ग्राम हाइड्रोजन, 8 ग्राम ऑक्सीजन, 23 ग्राम सोडियम बोल, 12 ग्राम मैग्नीशियम, 9 ग्राम एल्यूमिनियम बोल, 35.5 ग्राम एक. क्लोरीन नेक्स्ट बोलो. 31.75 ग्राम कॉपर टू, 32.7 ग्राम जिंक, 108 ग्राम सिल्वर. दे आर ऑल डिपॉजिटेड वन इक्विवेलेंट. नाउ एम्पियर इंटू सेकंड. 10 एम्पियर ऐसा देता है ना. एम्पियर इंटू सेकंड इज इक्वल टू एम्पियर इंटू सेकंड इज इक्वल कूलम. कूलम बस इतना काफी है. ये देखो 100 एम्पियर करंट 965 सेकंड्स गिवन टू मोल्टन NaCl. मास ऑफ सोडियम डिपॉजिटेड कितना? सबसे पहले क्या करना है? सबसे पहले एम्पियर सेकंड मल्टीप्लाई करना है. एम्पियर वेन एवर यू सी एम्पियर एंड सेकंड मल्टीप्लाई देम. सो 96,500 कूलम्स दैट इज इक्वल टू वन फैराडे. वन फैराडे इज इक्वल टू वन इक्विवेलेंट इज इक्वल टू 23 ग्राम्स. खेल खत्म. रद्दी क्वेश्चन. 27 सेंटीमीटर लॉन्ग, 27 सेंटीमीटर लॉन्ग, 2 सेंटीमीटर वाइड सिल्वर प्लेट है. कॉपर प्लेट, कॉपर प्लेट हैज टू बी इलेक्ट्रोप्लेटेड विथ सिल्वर. इलेक्ट्रोप्लेटेड विथ सिल्वर अप टू अ थिकनेस ऑफ 1 सेंटीमीटर ऑन ईदर साइड. बोथ साइड्स दोनों बाजू में 1 सेंटीमीटर 1 सेंटीमीटर आना है. डेंसिटी ऑफ सिल्वर 1 ग्राम पर सीसी. हंड्रेड एम्पियर करंट कितने सेकंड विदाउट यूजिंग पेपर एंड पेन? 0.01 सेकंड सर. क्या पक रहे हैं? ये देखो 1 सेंटीमीटर इधर साइड मीन्स दोनों साइड्स. इधर 1 सेंटीमीटर आना है, इधर 1 सेंटीमीटर आना है. 27 इंटू टू इंटू टू लेंथ ब्रेथ हाइट मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा? वॉल्यूम
LBH 27 into 2 into 2 क्योंकि दोनों साइड्स 1 सेंटीमीटर कोटिंग होना है ना इधर साइड 11 सो 108 सीसी 108 क्यूबिक सेंटीमीटर इज इक्वल टू डेंसिटी 1 ग्राम दिया ना 108 ग्राम इज इक्वल टू 1 इक्विवेलेंट इज इक्वल टू 96500 कूलम इज इक्वल टू 1 फैराडे इतने कूलम सो 100 एम्पियर सो 965 सेकंड्स इनटू 100 एम्पियर्स बस अम्मा पढ़ो सिल्वर नाइट्रेट ऑल्सो वन मैन शो लाइक कॉपर प्लैटिनम में सिल्वर एंड ऑक्सीजन प्लैटिनम इज इनर्ट इलेक्ट्रोड ना सो यू गेट सिल्वर एट कैथोड एंड ऑक्सीजन एट एनोड बट व्हेन यू यूज सिल्वर इलेक्ट्रोड सिल्वर इज एन एक्टिव इलेक्ट्रोड अटैकिंग इलेक्ट्रोड एक्टिव सिल्वर एंड एनोडिक सिल्वर डिजॉल्व्स फिजिकल का सब्जेक्टिव करना जरूरी है प्रीवियस का दैट टू सब्जेक्टिव विदाउट यूजिंग पेपर एंड पेन और एक इलेक्ट्रो का फैराडेस लॉस इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करो डेल जी इज इक्वल टू एनएफई क्वेश्चन है मेरे ख्याल से 2011 यानी नया किताब इलेक्ट्रो सॉलिड देखो ई इज इक्वल टू व्हाट इज ई ईएमएफ नॉट एट वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन स्टैंडर्ड नहीं है ई इज इक्वल टू ई नॉट माइनस 0.059 बाय एन लॉग क्यू क्यू में क्या आएगा क्यू पीसी मीन्स
प्रेशर दिया तो प्रेशर भी लेना है, कॉन्सेंट्रेशन दिया तो कॉन्सेंट्रेशन भी लेना, पार्शियल प्रेशर दोनों लेना है. इट इज लाइक केपी एंड केसी, केपीसी. नाउ 2Fe सॉलिड प्लस, हेल्प मी, ओ टू गैस गिव्स 2Fe2 प्लस प्लस 2 प्लस 2H प्लस भी है ना, 4H प्लस प्लस 4H प्लस मिलकी मिलजुल के H2O प्लस बस 2H2 प्लस 4 इलेक्ट्रॉन्स है, नहीं दिया ना, कॉमन. हाँ E नॉट कितना, E नॉट सेल इज इक्वल टू 1.67. फाइंड E, कैसे पता करेंगे? E नॉट इज इक्वल टू 1.67 माइनस 0.059 अपॉन द मेन पॉइंट इज N कितना, कैसे मालूम? 4H प्लस प्लस 4 इलेक्ट्रॉन H2. देखो एक एक ऑक्सीजन के लिए दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन मांगता है टू बिकम H2O. वन ऑक्सीजन टेक्स टू प्रोटॉन्स एंड टू इलेक्ट्रॉन्स, देयरफॉर N इज इक्वल टू परफेक्टली 4. एंड व्हाट आर द अदर वैल्यूज गिवन? पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इज इक्वल टू 0.1 एटमॉस्फेयर. ओके. आयरन कॉन्सेंट्रेशन 10^-3 मोलार. ओके. एंड pH इज इक्वल टू 3. अब हमें क्या करना है, लॉग लिखो बाबा, आयरन आयन कॉन्सेंट्रेशन स्क्वायर अपॉन पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इंटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H प्लस टू द पावर 4. आयरन का स्क्वायर लेना है, यह पार्शियल प्रेशर लेना है, यह H प्लस बस. समझ में आया ना? समझ. है कि नहीं? नहीं नहीं, क्यूपीसी बोलते. क्यूपी बोले तो ओनली प्रेशर, क्यूसी बोले तो ओनली कॉन्सेंट्रेशन, क्यूपीसी बोले तो वॉट एवर इज रेलेवेंट वो लेना है. एच प्लस एन कॉन्सेंट्रेशन कितना? एच प्लस पी एच इज इक्वल टू 3 इंप्लाइज एच प्लस इज इक्वल टू 10^-3. इसका फ्री एनर्जी पता कर लो. डेल जी नॉट सेल, डेल जी नॉट सेल इज इक्वल टू माइनस एन, एन कितना? 4. 4F 1.67. 4FE. कौन सा? 10^? क्यों? माइनस 4 इंटू 96500 इंटू 1.67. कितना? कैलकुलेट किया है क्या? कैलकुलेटर है क्या? कैलकुलेटर. अच्छा बस लेट अस असेंबल 10 टुमारो एंड